घर में जैसे किसी को खांसी हो गई है तो उसको डॉक्टर के पास जाना पड़ता है, पर ये एक ऐसी आयुर्वेदिक मेडिसिन है जो कोई भी यूज़ कर सकता है, बच्चे भी कर सकते हैं, बड़े भी कर सकते हैं। तो चलिए इसकी बात कर लेते हैं। ये कॉफलेट ब्रांड का आता है और हिमालय कंपनी बनाती है। तो इसकी एमआरपी की बात करें तो ये 100 रुपीज़ 90 रुपीज़ तक का मार्केट में मिल जाता है ईज़िली। 100 ml की सिरप होती है।